क्लास होमवर्क निकालो सब। अरे मैडम मेरे तो पापा बीमार थे, कल मैं ना कर पाया होमवर्क। कोई बहाना नहीं चलेगा, उधर जाकर मुर्गा बन। चल ठीक है मैडम, जा रहा हूँ। कैसे बन रहा मुर्गा? सही से बन, नहीं तो बैग रखवा के ऊपर कुकरुकू करा दूंगी। रोज रोज नए नए बहाने ढूंढ कर लाएंगे। कभी मेरी दादी भाग गई, कभी मेरी नानी का बच्चा होया। आज से कोई बहाना नहीं चलेगा। और मैडम के सर में दर्द है, खुद किताब निकाल कर सेल्फ स्टडी कर लो। पढ़ाती लिखाती है नहीं, होमवर्क पूरा चाहिए इसे। ओ कच्छे, लंच में क्या लाया आज? कुत्ते का गूला आया, खा ले।